शाम की धूप टूटी हुई लकड़ी की खिड़की से अंदर आ रही थी। हवा में गीली मिट्टी की खुशबू घुली थी और घर मैदानों से ज्यादा सन्नाटा लिए हुए था। मेज पर रखा एक मिट्टी का प्याला अभी तक कल रात की बारिश से भीगा हुआ था। खामोशी इतनी गहरी थी जैसे कोई परिंदा चीखना चाहे और आवाज ना निकले। इसी वक्त कल ने अपने पुराने घर का दरवाजा धकेला। इसके जूते गिर्द से रगड़ खाते गए, सांस भारी और सफर की थकन से किट्टी हुई। वो बरसों से इस दहलीज पर ना आया था, मगर सब वैसा ही था, बस खामोश। इसने आहिस्ता से अपना बैग जमीन पर रखा, लकड़ी चरचराए। सब कुछ वही, वो बुड़बुड़ाया, आवाज भारी और कड़वी। अचानक एक आवाज सुनाई दी, कमजोर, टूटी हुई, दर्द से भरी। ना हुआ, ना लकड़ी, इंसानी आवाज। कल ठिठक गया। कुर्सी का कोना मजबूती से पकड़ा, उंगलियों की हड्डियां सफेद हो गई। कदम आहिस्ता आहिस्ता बाथरूम की तरफ बढ़े। टपकने वाले नल से पानी गिर रहा था। दरवाजा आधा खुला और अंदर एक औरत फर्श पर पड़ी थी, पसीने में शराबूर, पेट बोझल, जिंदगी के दहाने पर। इसकी उंगलियां टाइल्स खींच रही थी, सांस टूट टूट कर निकल रहा था। इसने सर उठाया, आंखों में खौफ और उम्मीद साथ साथ। खुदा के लिए, वक्त आ गया है। कल का सीना भारी हुआ। वो पीछे हटना चाहता था, मानने को तैयार न था, मगर उसकी चीख ने कमरे को फाड़ डाला। चराग की लोलर्स, दीवारों के साए हिलने लगे। वो घुटनों के बिल बैठ गया, हाथ लरसते हुए। औरत के नाखून टाइल्स पर रगड़ खा गए, लब होले से बोले, अकेली नहीं। आज की रात। कल की आंखें देर तक बस उसे देखती रही। दिल में बुझी आग में फिर से चिंगारी उठी। इसने इसका हाथ थामा। वो हाथ कांप रहा था, मगर गर्म था। और इस लम्हे, टूटी सांसों और चीखों के बीच, घर जिंदा महसूस होने लगा। बाहर की हवा रुक गई, जैसे सुन रही हो। रात उतर आई। चराग की लो हर झोंके के साथ झककर फिर सीधी हो जाती। कल का सांस भारी था, कमीज पसीने से भीग चुकी थी। औरत की चीखें समंदर की लहरों की तरह उठती और टूट दिल को चीरती जाती। इसने बरसों किसी का हाथ नहीं थामा था। मां के जनाजे के बाद अकेलेपन ने से पत्थर बना दिया था, मगर आज इस औरत की गिरफ्त जंजीर की तरह उसकी हथेली में जिमी थी। नाखून चुभते रहे, फिर भी हाथ न छुड़ाया। रुक, मत जाना, वो हानपती हुई बोली। इसकी आवाज नाजुक थी, जैसे हुआ में झुकती नाजुक घास। कल ने सख्ती से निगला, मैं हूं यहां। दो लफ्ज, मगर सच्चे। वो थकन से टब के किनारे टिकी, आंखें बंद हुई, मगर अगली दर्द की लहर पर फिर खिल गई। होंठ खून में भीगे, टांगें कांप रही थीं। कल ने आस्तीन से इसका पसीना पहुंचा। पूरा घर सन्नाटे में डूबा, यहां तक कि झींगर भी चुप थे। बस उसकी सांसें और कल का तेज धड़कता दिल। कोने में एक टूटा घड़ा रखा था, इसमें से पानी टपक रहा था। कल ने हाथ भरा, इसके लबों तक ले गया। वो आहिस्ता से पी गई, आंखों में लम्हे भर की नरमी उतर आई। क्यों यहीं आई? इसने होले से पूछा। औरत की आंखों के किनारे से आंसू बह गए। कहीं जगह ना थी। ये जुमला इस पर पत्थर बनकर गिरा। वो कुछ न बोल सका। खामोशी, मगर बोझल, दोनों के बीच फैल गई। एक और लहर आई, उसने कल की बाजू जकड़ ली। वो झककर सरगोशी में बोला, अकेली नहीं रहूगी। इसकी आंखों में शुक्रगुजारी से ज्यादा कुछ और था। जैसे टूटे मकान में अचानक चिराग जल उठे। बाहर हुआ का रुख बदला। आसमान पर पहली तारा चमका। छत के ऊपर सितारे जगमगा रहे थे। अंदर फिजा में पसीना, दुआ और खौफ घुला हुआ था। कल ने इसके कंधे थामे, बाजू कांप रहे थे। इसकी चीख सन्नाटे को फाड़ गई, जैसे परिंदा पिंजरा तोड़ के निकले। जोर लगाओ, वो बोला, मगर आवाज खुद लरज रही थी।
औरत ने इसका हाथ जकड़ा, जैसे हड्डी तोड़ डाले। चिराग की लो बुझते बुझते फिर जली, और फिर एक नन्ही सी आवाज फिजा में गूंजी। बच्चा रो रहा था। वो रोना ईंटों की दीवारों से टकराकर गूंज उठा, जैसे बरसों बाद जिंदगी लौटी हो। कल का सीना धड़क उठा, हाथ कांपते हुए इस नन्ही जान को अपने कोट में लपेट लिया। औरत की आंखें अश्कों से लबरेज। उसने हाथ फैलाए, कमजोर मगर उम्मीद से भरे। मेरा कल ने बच्चा इसके बाजुओं में रख दिया। आंसू बच्चे के रुखसार पर गिरे, जैसे खुश्क जमीन पर बारिश का पहला कतरा। कल खामोश देखता रहा। ये मंजर हर दीवार तोड़ गया जो उसने दिल के गिर्द खड़ी कर रखी थी। वो मुस्कुराहट, वो नन्हे हाथ, वो सांस की धड़कन। इसका गला भर आया। मध्यम आवाज निकली, ये बोझ तुम्हें अकेले नहीं उठाना होगा। औरत ने निगाह उठाई, और शुक्र के साथ कुछ और भी झलका, एक रिश्ता, उनका ही। चिराग की लो नर्म रोशनी बच्चे के चेहरे पर डाल रही थी। कल पीछे बैठ गया, हथेली अब भी इसके लम से गर्म। रात लंबी थी, मगर घर अब खाली ना था। मगर सवाल दिल को काटते रहे। वो कौन थी? क्यों यहाँ, इस उजले मकान में, अकेली, नई जिंदगी को साथ लाए? बाहर हुआ खिड़की से अंदर आई, गीली मिट्टी की खुशबू लिए। कल ने सितारों की तरफ देखा, फिर माँ को झुलाने वाली औरत की तरफ। अब खामोशी खोखली ना थी, वो भरी हुई थी इंतजार से। आग जल चुकी थी, मगर कल नहीं जानता था ये किस रुख जलेगी। और जैसे ही बच्चा आहिस्ता आहिस्ता नींद में चुप हुआ, कल ने दिल ही दिल में पूछा, क्या ये ठहरेगी? आज सेहर होते ही गायब हो जाएगी? रात ने जवाब अपने पास रखा,